अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम फ़ैसल है। आज हम होंडा सिटी की एक फ्यूल एवरेज इशू के रिलेटेड एक केस स्टडी डिस्कस करेंगे और उसके साथ 5 गैस एनालाइज़र के जो इंडिकेटर्स हैं वो हमें क्या बताते हैं इंजन की कंबशन एफिशिएंसी के, उसके बारे में भी बात करेंगे। इंजन की कंबशन एफिशिएंसी के लिए हमें दो चीज़ें दरकार होती हैं, एक ऑक्सीजन, एयर और उसके साथ फ्यूल। एयर के अंदर नाइट्रोजन और ऑक्सीजन शामिल होती है। नाइट्रोजन और ऑक्सीजन ये दोनों अलग होते हैं, ये एक अंडर नॉर्मल सर्कमस्टांसिस में इन दोनों का आपस में रिएक्ट नहीं करते। और हाइड्रोकार्बन्स जो कि फ्यूल है। 5 गैस एनालाइज़र को आप एक माइक्रोस्कोपिक व्यू देख लें कि इंजन के अंदर जो कंबशन एफिशिएंसी है वो कैसी है, मतलब एक बिल्कुल एक क्लियर पिक्चर हमें दे देता है माइक्रोस्कोपिक व्यू कि जो आउटपुट निकल रहा है इंजन से वो क्या है। इनपुट में तो हमें मालूम है कि एयर जा रही है और हाइड्रोकार्बन्स जा रहे हैं। जो सबसे पहला इंडिकेटर है वो कार्बन डाइऑक्साइड है। कार्बन डाइऑक्साइड एक एफिशिएंसी बताता है कि गाड़ी की कंबशन एफिशिएंसी कितनी अच्छी है। ये नॉर्मली 14, इसकी जो रेंज है 14% से 16% के दरमियान होनी चाहिए। इस गाड़ी की जो कार्बन डाइऑक्साइड की इंडिकेटर जो एफिशिएंसी है वो 14% पे है, लोअर साइड ऑफ 14, मतलब एफिशिएंसी के उस पे है। 13.93 से 14.10 पे फ्लक्चुएट कर रही है। अब हम बात करते हैं हाइड्रोकार्बन्स की। हाइड्रोकार्बन्स नॉर्मली वो फ्यूल जिसे आप कच्चा फ्यूल कहते हैं, ये एग्जॉस्ट से निकल रहा होता है और ये मिस फायर की वजह से, वो फ्यूल जिसको फायर नहीं मिला और वो एज इट इज़ कंबशन चैम्बर में आया और एग्जॉस्ट से निकल गया। इसकी रीडिंग कम से कम जितनी ज़ीरो के करीब है उतना ही अच्छा होना चाहिए। स्टैंडर्ड एक 100 है, कहीं कहीं इसको 50 कहते हैं। जैसे इस गाड़ी में आप देख रहे हैं इसका 397 है, मतलब ये बहुत ज़्यादा है, मतलब ये हाईएस्ट साइड पे है। बहुत ज़्यादा तो नहीं कहेंगे लेकिन स्टिल ऑन द हाई साइड है ये। इसको 100 या 100 से नीचे होना चाहिए एक हेल्दी इंजन के लिए हाइड्रोकार्बन्स। फिर उसके बाद करते हैं कार्बन मोनोऑक्साइड की। कार्बन मोनोऑक्साइड वो गैस है या वो फ्यूल है जो प्रॉपर्ली बर्न नहीं हुआ, प्रॉपर्ली जला नहीं, ये एक जहरीली गैस भी है। इसकी वैल्यू भी 0.3% या 0.4% से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। ये इंडिकेट जो कर रहा है इस स्क्रीन के ऊपर आप इसको देखें तो 0.58% बनता है इस यूनिट का अगर हम कन्वर्ट करें। और ये कम से कम ज़ीरो होना चाहिए, ज़ीरो करीब होना चाहिए कि नॉर्मली ये 0.2, 0.1 और 0.2 के दरम्यान ही फ्लक्चुएट कर रहा होता है। फिर उसके बाद हम बात करते हैं ऑक्सीजन की। ऑक्सीजन अगेन हवा में है और हवा में ये कंबस्शन चैम्बर में आई और इसको पेट्रोल नहीं मिला ये, और एज इट इज़ एग्जॉस्ट से खारिज हो गई। इस गाड़ी में ऑलरेडी ही कंबशन की टेम्परेचर इतना ज़्यादा है, जो भी इसका एक इशू है कि वो कैटेलिटिक कन्वर्टर ऑलरेडी ही सही काम नहीं कर रहा और ना सही काम करने की वजह से उसका अपना प्रॉपर फंक्शन नहीं कर रहा, और जो गैसेस ऑलरेडी ही नॉक्स की वैल्यू से ज़्यादा निकल रही हैं तो वो ऑलमोस्ट 308, और अगर इसको मैं प्ले करूँ तो ये 400 को भी टच कर रही थी, 500 को टच करके ये वापस आ रही हैं। N1 जो है गाड़ी का आइडल है, RPM है, गाड़ी आइडल इंजन पे स्टार्ट है। अब इसके बाद हम डिस्कस करेंगे गाड़ी के OBD2 स्कैनर क्या है। OBD2 स्कैनर की जो वैल्यूज़ हैं वो जो शो कर रही हैं वो हमें 1.088% लीन शो कर रहा है। गाड़ी विद इन रेंज है, कोई बहुत ज़्यादा इशू नहीं है। मैप सेंसर की वैल्यू जो 1.62 टू 1.7 ग्राम और 8 टच करिए स्लाइटली लोअर साइड पे है। इसको 1.822 ग्राम पर सेकंड और आइडियल इंजन होती है होंडा सिटी GM2 मॉडल्स की। इसके अलावा आप ये सेंसर 2 देखें, सेंसर 2 की ये वैल्यू क्लियरली इंडिकेट कर रही है कि ऑक्सीजन जो कैटेलिटिक कन्वर्टर है वो सही काम नहीं कर रहा, परफॉर्म नहीं कर रहा, वो अंडर परफॉर्म कर रहा है। 800, अगर इसको मैं 2000 RPM पे भी जब हमने इसको चेक किया तो ये बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएट करने लग गया था। इसको फ्लक्चुएट नहीं करना चाहिए, इसकी वैल्यूज़ बिल्कुल स्टेबल रहनी चाहिए। 0.7 टू 0.8 वोल्ट वेरी करता है गाड़ी से गाड़ी, लेकिन 0.7, 0.8 इसको रिस्ट साइड पे, जिस तरह ये आप मैप सेंसर की वैल्यू देख रहे हैं, इस तरह हाई साइड पर रहना चाहिए। अब OBD2 स्कैनर भी हमें लीन शो कर रहा है और इसके अलावा गैस एनालाइज़र भी हमें लीन की रीडिंग बता रहा था। मैं आपको एक चीज़ बताना भूल गया कि गैस एनालाइज़र पे ये लैम्डा की वैल्यू है, लैम्डा 1.02 शो कर रहा है। लैम्डा 1 स्टोइकोमेट्रिक रेशो होता है, 1 से ऊपर जितनी वैल्यूज़ होती हैं वो लीन कंडीशन में है और 1 से नीचे जितनी वैल्यूज़ होती हैं वो रेस्ट कंडीशन में है। ये एक्चुअली 1 होना चाहिए लेकिन 1.02 इज़ लाइक अ बाउंड्री लाइन, इससे ऊपर नहीं होना चाहिए। अब इसके बाद जब हमने इसको डायग्नोस किया, स्मोक टेस्ट किया, स्मोक टेस्ट के बाद मालूम चला 2 जगह से वैक्यूम लीक था। उस वैक्यूम लीक को हमने कैटर किया और फिक्स करा। अब जो अब अपनी स्क्रीन पे गैस एनालाइज़र की इमेज देख रहे हैं ये आफ्टर फिक्स है। आफ्टर फिक्स जो वैक्यूम लीक थी उसको हमने फिक्स किया। इसके अलावा
अब आप इसमें CO2 देखें, वो 14% जो बिल्कुल बाउंड्री लाइन पे था वो 15.39%, 15.5 पे फ्लक्चुएट कर रहा है। कार्बन मोनोऑक्साइड 0.06 थी जो पहले 0.55% पे थी। O2 1 पॉइंट समथिंग था जो कि बहुत ही ज़्यादा रेंज से बाहर था, वो 0.17% हो गया। हाइड्रोकार्बन अलबत्ता 185 है, ये 100 से नीचे होना चाहिए। ये अभी भी थोड़ा हाई साइड तो नहीं कहेंगे, लेकिन इसको और बेहतर हो सकते हैं। इसमें आप अब लैम्डा चेक करें, इसमें 1.0 लैम्डा बिल्कुल स्टोकियोमेट्रिक है, जो कि होना चाहिए एक हेल्दी इंजन के लिए। इसके बाद OBD2 स्कैनर की वीडियो आप चेक करें, इसमें शॉर्ट टर्म जो कि पहले 1.08% थी, मतलब 8% लीन गाड़ी मतलब आइडियल इंजन पे थी, और अब वो 0.96 रेस्ट साइड पे आ गई है। मतलब ये वैल्यूज़ भी बिल्कुल विद इन रेंज है, मतलब -4% शॉर्ट टर्म है, ऑल गुड है। उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।